हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। गाइस देखिए, आज हम लोग घूमने गए हैं और ये मेरी फ्रेंड है ममता, जो कि मुझसे मिलने आई थी, तो हम लोग साथ में घूमने गए थे। देखिए गाइस, हम लोग गए हैं। आप लोग गैस कीजिए गाइस, कहाँ गए हैं हम लोग, बताइए। सीन देख के आप लोगों को पता चल ही रहा होगा कि हम लोग कहाँ गए हैं। तो आप लोग देखिए और बताइए, कमेंट करके जरूर बताइए गाइस, ये कौन सा फॉल है। तो आप लोग देखिए।